मुझे हमेशा ये डर लगा रहता है कि शायद कोई मुझे सच में पसंद नहीं करता, सब बस मुझे झेल रहे हैं। और ये सोचकर मैं खुद ही लोगों से दूर हो जाता हूँ। अगर कोई एक बार भी मुझे इग्नोर कर दे, सिर्फ एक बार, तो मैं खुद ही मान लेता हूँ कि मैं उन्हें परेशान कर रहा हूँ। तभी तो मैं अक्सर खुद को साइलेंट मोड में डाल देता हूँ। जब तक कोई खुद से ना बोले तब तक चुप ही रहता हूँ। और सुनो, अगर ये बात सीधा दिल पर लगी हो तो फॉलो कर लो, क्योंकि मैं वही बातें याद दिलाता हूँ जो हम सब कभी कभी भूल जाते हैं।